उसके पोज एम एफ है, ट्रामोस्टेट एम एफ है, कैपिटल एम और कैपिटल एफ वाला बहुत सी आगे का दवाई है, तो वो ले लो। ओके, दिन में दो बार दे दो। ठीक है, फेसबुक में मारो फोटो के भी था। अच्छा, आना थी कैमरा चालू करो ना। ना ना कविता चालू। हेलो, हाँ कविता, जयमाला जी, जयमाला जी, फेसबुक पर तो था, फेसबुक पर भी शुरू में एक नियमित सर्च मारना जयमाला ત્યાં જો નીચે પોસ્ટ દેખાશે, મેં લાઈવ કરી દીધું। હા મને તો દેખાય છે। મારો હાથ આવ્યો હવે આવો છે સર, જો હાઈ કરે છે પછી આવે છે ને ઇન્ચોટ। હવે ઉભી રહી છે, હું ઓડિયો ચેક કરું છું, હોલ્ડ કર। હલો હલો ઓડિયો નોટ દે રહી અહીંયા હવે ઓડિયો આવ્યો મને કહે છે મારો ફૂટ અહીંયાથી દબાઈ ને નહીં। અચ્છા અચ્છા, કેમેરો અહીંયા છે, અહીંયા છે, તો વાત સમજને ખબર પડશે તમારો આ ફૂટ પડી જાય છે। જો તો મને કે તમે ઓડિયો આવ્યો એકવાર વિડીયો ચાલતો નથી એટલે સર અત્યારે હજી ચાલુ નથી કર્યું, પછી અત્યારે ઝૂમમાં ચાલુ થશે એટલે અહીંયા બોલવા જવું છે। ફરી એક વાર બોલું છું, ચેકિંગ ચેકિંગ, પ્લીઝ ચેક હવે ત્યાં સાંભળ આવે છે કે નહીં, અને મારો ફોટો એકદમ ક્લોઝઅપ થઈને આવ્યો હશે, મારો ફોટો આવશે એકદમ ક્લોઝ। હું કેવી રીતે મારા ફોન પર તો ચાલે છે કવિતા, બધું કોઈ એક્શન નથી, કેવી રીતના દેખાય સર નો ફોટો અત્યારે નથી। લન્ના આંટીના ઉપર કરી લીધું, everybody would start 99 તો આગે હે, લેકિન let's wait for 2-3 minutes more actually. Okay. તો નવકાર મંત્ર સે સ્ટાર્ટ કરે, આઈ થિંક ઇન્ટ્રોડક્શન કરે, ધેટ્સ ફાઇન, નવકાર મંત્ર એન્ડ ઇન્ટ્રોડક્શન વી કેન ટેક। યા યસ, તો આજ્ઞા મે નવકાર કરું। હા જી, પ્લીઝ પ્લીઝ રાજ, ગો હેડ, સેન્સ પ્લીઝ ગો હેડ। કાણમ નમો સિદ્ધાણમ, નમો એસો પંચન મોકારો સબ પાવ પણાસણો મંગલાણંચ સભ્ય સિમ પડમં હવૈ મંગળ। Let's all of us welcome Dr. Bipin Doshi, and we welcome you, sir. Pranam. And I'll just give you a short introduction. Dr. Bipin Doshi is a physician practicing
since 45 years. He has established Jain Chair at University of Mumbai, and he teaches Jain philosophy at Mumbai University and many academic institutions world over since last 20 years. He holds significant positions in organizations like Jito, Virayatan and many more. He is a writer of many Jain dramas like Gandhi Before Gandhi, Veer Bhamash Shah, Seth Moti Shah and many more. And recently he has written a book also, which I think is under publication. It is still under draft mode. So that will be also shared very soon. So, uska name kya hai, Dr. Sir? What is the name of that book? See, basically I name is TSH. That is the... I mean, JSH, Jainism is a science of happiness. Okay, that's lovely. So, this was a very short introduction for Dr. Sir, because we don't have time and there are many people waiting. 123 people have already joined in and we are targeting few more. So, by the time people join, I'll just tell you what we did yesterday. Yesterday, we have covered, Dr. Sir has covered Jain Dharam ki darshan hai, uske baare mein bhi Dr. Sir bataenge. और ये तीन बेसिक टॉपिक बातें करेंगे हम 30 से 40 मिनट डॉक्टर साहब. उसके बाद में क्वेश्चन एंड आंसर सेशन होंगे रिलेटेड टू द टॉपिक. आप सब जो भी आपके क्वेश्चंस हो आप प्लीज चैट में भेज दीजिएगा, जितना पॉसिबल हो पाएगा वो अपने कोशिश करेंगे लेने की. तो डॉक्टर साहब ओवर टू यू. आप सबको मेरा प्रणाम. जैसे आपको बताया गया कि आप वही क्वेश्चन पूछे जो आज के सब्जेक्ट के रिलेटेड है, क्योंकि ये सीरीज लंबी चलने वाली है और हम हर टॉपिक लेने वाले हैं. तो मेरी फिर से विनंती है कि आप जो भी प्रश्न भेजें आज के जो तीन सब्जेक्ट है उसके बारे में ही भेजें. तो सबसे पहले एक प्रश्न आता है आज की जो यंग जनरेशन है वो हमें पूछती है कि भाई क्या जीवन में हमें धर्म की कोई ज़रूरत है क्या. बिकॉज आज यू नो द चिल्ड्रन आर वेरी फास्ट, दे गूगल एवरीथिंग एंड दे वांट टू फाइंड आउट एवरीथिंग. एक बच्चा ने मुझे बहुत अच्छी बात पूछी कि डॉक्टर साहब हम मोबाइल यूज़ करते हैं, हम इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करते हैं, हम कई साधन यूज़ करते हैं, आज हमारा लाइफ स्पैन भी बढ़ गया है, तो ये जो साइंटिस्ट है जिसने रियली हमारे लिए बहुत बड़ा काम किया है, हम उसके मंदिर क्यों नहीं बनाते हैं. और हम मंदिर बनाते हैं जिसको हमने कभी देखा नहीं है, जिसके बारे में हमारे पास कोई हिस्ट्री कोई एविडेंसेस नहीं है, उसके मंदिर हम बनाते हैं, लेकिन हम ये साइंटिस्ट के मंदिर क्यों नहीं बनाते हैं. और दूसरा जो सामान्य तरह से आज के बच्चे जो पूछ रहे हैं वो कहते हैं कि भाई ये जो हमारी सोसाइटी है या तो हमारे नेशंस है वो धर्म से हमको डिवाइड करते हैं. दे डोंट फील दैट दे यूनाइट अस, एक्चुअली दे फील दैट दे आर डिवाइडिंग अस एक्चुअली. सेकंड वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, जैसे आप कार्ल मार्क्स को पढ़ेंगे तो वो तो कहते हैं कि धर्म एक प्रकार का नशा है, बाकी कुछ नहीं है. और तीसरा जो आज हम सुनते हैं कि भाई बिहाइंड ऑल टेररिज्म देयर इज सम रिलीजियस फैनाटिज्म, तो आज के बच्चे एक बहुत बड़ा प्रश्न हमारे सामने खड़ा करते हैं और वो प्रश्न को जवाब देना भी हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है. तो एक बात सच है, ये बात जो भी कही जाती है वो बिल्कुल सत्य भी है, लेकिन उसके साथ हमें एक चीज़ बहुत सी चीज़ें और देखनी है कि हमारी लाइफ इज़ वेरी कॉम्प्लेक्स एंड देर आर सो मेनी थिंग्स विच कैन नॉट बी आंसर्ड by our present knowledge. इस जगह पे जब हम पहुँचते हैं तो हर धर्म ने जैसे कि life beyond this life, life before this life, what is the existence overall, how was it created, what is the purpose of this existence, let's say what is the purpose of my own life, where why do I exist, तो ऐसे जो according to karma theory के बारे में पूछेंगे तो ये सब जो प्रश्न है उसके जवाब हमारे वैज्ञानिक नहीं दे सकते हैं, लेकिन हर एक धर्म ने अपनी अपनी तरफ से जवाब दिया है. हो सकता है उसमें वेरिएशन भी है, हो सकता है हम किसी धर्म का माने किसी धर्म का नहीं माने, दैट्स ऑल अप टू अवर फेथ. लेकिन दो तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है. फर्स्ट द रिलीजन गिव्स यू होप. देखिए होप बहुत बड़ी चीज़ होती है और वो इम्पोर्टेंट भी है हमारी लाइफ के लिए. तो अगर आपको एक आशा जगानी है तो उसके लिए कोई डिवाइन पावर की या तो कोई डिविनिटी की जरूरत चाहिए. दूसरा होता है फियर. देयर इज नोबडी इन द वर्ल्ड हु विल से आई एम फियरलेस. द फियर इज ऑलवेज एग्जिस्टिंग. एंड इच्छाएं यानी कि योर डिजायर्स.
Now, whenever you want to, I mean, there is no human being or there is no living being which does not have a desire and fear. तो ये दोनों चीजों को अगर आपको एक एक पूर्ण करनी है तो आप वैज्ञानिक के पास नहीं जा सकते हैं. आपको जाना है जहाँ आपका फेथ है. नाउ यू नो देयर इज अ ऑलवेज प्रॉब्लम कि भाई फेथ है कि लॉजिक है, हमारी मान्यता है, ये सब बातें ठीक है. इसलिए देखो धर्म की जो डेफिनेशन है ना उसमें भी दो शब्द का उपयोग किया गया है. जैसे यूजुअली हमारी भारतीय ट्रेडिशन में हम ये कहते हैं धारयति इति धर्म, यानी कि कोई भी एडवर्सिटीज होती है, कोई भी मुश्किल होती है, उस समय पे आपको जो उठा के रखे, आपको एक अच्छा मार्गदर्शन दे, आपके अंदर आशा का संचार करे, तो उससे आप धर्म कहते हैं. और जैन दर्शन में भी एक हमारी जो व्याख्या कही जाती है, वस्तु धम, वस्तु सह वो धम्मो, यानी कि वस्तु का जो स्वभाव है उसको हम धर्म कहते हैं. धर्म का एक कॉमन मीनिंग जो है हम रिलीजन कहते हैं, लेकिन भारतीय संस्कृति में धर्म का मतलब रिलीजन नहीं है, बिकॉज देर इज नो इक्विवेलेंट वर्ड इन इंग्लिश. सो वी यूजुअली से रिलीजन, बट देर इज नो वर्ड रिलीजन एज फार एज वी आर कंसर्न. भारतीय धर्म है उसको धर्म ही कहा जाता है. और धर्म का भी बहुत सी डेफिनेशन है. एक्चुअली आप देखिए राष्ट्र धर्म, पति धर्म, जो अलग अलग धर्म के शब्द, तो धर्म का एग्जैक्ट मीनिंग तो ड्यूटी है. ड्यूटी यानी कि मेरी फर्ज क्या है. और यहाँ जब हम कहते हैं कि व्हाट इज माय ड्यूटी टू माय सेल्फ, व्हाट इज माय ड्यूटी टू द अदर्स, तो धर्म को हम ऐसे एक परिभाषा में नहीं रहे, ये जैन धर्म, ये बौद्ध धर्म, ठीक है ये हम यूजुअली यूज करते हैं, लेकिन द राइट डेफिनेशन ऑफ धर्म इज माय ड्यूटी टुवर्ड्स मी एंड एवरीथिंग विच इज अराउंड मी. इट मे बी लिविंग बींग्स ऑफ अ स्मॉलेस्ट साइज और इट कुड बी एनीबॉडी. तो ये धर्म को हमें भारतीय संस्कृति के अंदर अगर हम देखते हैं तो बहुत इसका इम्पोर्टेंट है. यहाँ एक प्रश्न हमारे पास ये आता है कि भाई ये जो धर्म है वो धर्म हमें क्या देता है. तो देखिए पुराने जमाने की बात करते हैं हम, तो एक सोशल सोसाइटी जो बनी, और हमारे जो सोशियोलॉजिस्ट तो कहते हैं कि जब तक धर्म नहीं था, जब धर्म की शुरुआत हुई तभी सिविलाइजेशन की शुरुआत हुई. यानी कि उसके पहले छोटे छोटे ग्रुप थे. उस समय पे इतना मल्टी रिलीजियस, मल्टी कल्चर एंड मल्टी फेथ सोसाइटी नहीं थी. लोग छोटे गांव में रहते थे, छोटे छोटे कस्बे में रहते थे, तो वहाँ एक प्रकार की मान्यताएं सब में रहती थी. तो एक उस समय पे धर्म एकता का काम करता है. मींस दे वेर दी धर्म वॉज एक्चुअली यूनाइटिंग द पीपल. आज थोड़ी विपरीत बात हो गई क्योंकि दुनिया बड़ी एक्सपांड हो गई है एंड देन यू नो इट्स अ वेरी डिफरेंट गेम एज ऑन टूडे. तो धर्म के अंदर पहली बात होती है कि एकता है. धर्म हमें यह सिखाता है सर्व जनाय हिता है, हमें सब जनों के लिए हित की बात करता है, उसे हम धर्म कहते हैं. संस्कृति की जो हमारी नींव है उसके अंदर भी धर्म का बड़ा योगदान है. और बहुत सी जो जैसे कहा जाता है जो राज्य, समझो देखे रोम वॉज बिल्ट एब्सोल्युटली ऑन द रिलीजियस फाउंडेशन. तो दुनिया में काफ़ी जो हमारी राज्य व्यवस्था थी उस समय में, उसे भी हमें धर्म से जोड़ना है. यह एक बात हमारे दिमाग में आती है एक्चुअली, और बच्चे हमें पूछते हैं बिकॉज यू नो राइट फ्रॉम अवर चाइल्डहुड हम बचपन से एक तर्क को मानते हैं. यानी कि कोई भी चीज़ होती है तो या तो हम देखते हैं, या तो हमें उसका अनुभव होता है, या तो हम सोचते हैं कि यू नो मीन सेंसेस से जो हम जानते हैं उसको ही हम लॉजिकली मानते हैं, जो हम देखते नहीं है उसको नहीं मानते हैं. बात बिल्कुल ठीक है. अगर आज के बच्चे को आप पूछो कि मैं मोक्ष में मानेंगे, स्वर्ग में मानेंगे, नर्क में मानेंगे, तो बोले दिखाओ, या तो कुछ ऐसे प्रमाण लाओ कि हम कहें कि स्वर्ग है या नर्क है या मोक्ष है. तो ये एक बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट होता है वेदर टू बिलीव इन फेथ और नॉट, और वेदर एवरीथिंग शुड बी लॉजिकल और नॉट. लेकिन मैं आपको एक छोटा सा प्रश्न पूछता हूँ. देखिए हमारे जीवन में जो भी चीज़ें हैं उसके पीछे हम एक्चुअली मानते हैं कि लॉजिक होना चाहिए. लेकिन आप सबको मैं एक प्रश्न पूछूँ, व्हाट इज द लॉजिक ऑफ दिस एग्जिस्टेंस. ये पूरा जो विश्व है ना वो है, वो तो मालूम है, उसका अस्तित्व है, उसका लॉजिक क्या है. चलो आगे बढ़े, विश्व की बात छोड़ दे, हमारा खुद का एग्जिस्टेंस है, वाई डू वी कम ओवर हियर, हम क्यों आए भाई, उसका लॉजिक क्या है. किसी ने बताया कि भाई दो हाइड्रोजन के साथ एक ऑक्सीजन मिक्स होके एक H2O बनता है. तो भाई ये हाइड्रोजन में एक इक्विवेलेंसी है और ऑक्सीजन में दो इक्विवेलेंसी है, उसका लॉजिक क्या है.
तो एक्चुअली विश्व की अगर व्यवस्था देखो देखिए ने तो हर जगह आप पाएंगे कि नेचर है लेकिन पार नहीं कर सकते हैं। तो हमें ये भी समझना है कि दैट एवरीथिंग इन दिस यूनिवर्स कैन नॉट बी एक्सप्लेन ऑन लॉजिकल फाउंडेशन एंड दैट्स व्हाई व्हेनेवर वी थिंक अबाउट दिस देयर सम पीपल हुम वी कॉल ओमनीसियंस और जिसको हम सर्वज्ञ कहते हैं। सर्वज्ञ की डेफिनेशन भी मैं बाद में दूंगा आपको, लेकिन हर धर्म के अंदर एक एक व्यक्ति होती है तो कुछ व्यक्ति होते हैं जिसे ज्ञान हमारे से ज्यादा होता है या तो पूर्ण ज्ञान होता है तो उसको सर्वज्ञ कहा जाता है। उसने कुछ बातें हमारे सामने रखी, उस बातों में कुछ हमें ठीक लगती है, कुछ में डाउट भी लगता है और कुछ हमें लगती है कि नहीं ये हो ही नहीं सकता है ट्रू। तो मैं ये मानता हूँ कि हर एक धर्म के अंदर देर आर थिंग्स विच लुक्स लॉजिकल, देर आर थिंग्स विच वी कैन नॉट से वेदर लॉजिकल और नॉट, एंड देर आर लुक्स विच डजंट लुक लॉजिकल। हाउएवर वी शुड नॉट गो इन टू दैट, वी शुड ऑलवेज थिंक दैट यस देर कैन बी अ लॉजिक, देर मे नॉट बी अ लॉजिक, एंड वी समटाइम हैव टू एक्सेप्ट समथिंग विच इज नॉट एक्चुअली सीन लॉजिकली। तो ये लॉजिक और फेथ का एक बहुत बड़ा अंतर है और दोनों को हमें समन्वय करना है। मैं ये कह नहीं कह रहा हूँ कि हमको सिर्फ फेथ पे ही जाना है, बट यस एज फार एज पॉसिबल अवर फाइनाइट ब्रेन कैन नॉट अंडरस्टैंड द इनफाइनाइटिटी। टाइम इज इनफाइनाइट, द स्पेस इज इनफाइनाइट, द थिंग्स विच आर एग्जिस्टिंग दिस यूनिवर्स इज इनफाइनाइट, सो वी कैन नॉट कॉम्प्रीहेंड द इनफाइनाइटनेस ऑफ द होल यूनिवर्स क्योंकि वी आर आई मीन इट्स अवर फाइनाइट ब्रेन विच कैन नॉट एक्सेप्ट ऑल दिस थिंग्स। तो एक ओपन माइंड रखिए कि यस लॉजिकली होना चाहिए, और अगर लॉजिकल नहीं है, किसी ने फेथ से कहा है, तो कीप अन ओपन माइंड, डोंट क्लोज द माइंड, डोंट से नो नो दिस कैन नॉट हैपन और दिस इज नॉट पॉसिबल, बिकॉज ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम वी हैव सीन देयर आर समथिंग विच आर सेड बाय अवर सर्वज्ञ या तो जो हमारे ऋषि मुनि थे, हमारे तीर्थंकर थे, उसने कई बातें ऐसी कही है जो पहले हम मानते थे कि नहीं है और आज हम मानने लगे कि इतना साइंस हैज नाउ प्रूव्ड इट। मैं एक सिंपल एग्जांपल देता हूँ कि मैं जब भी पढ़ता था कॉलेज के अंदर तो हम पढ़ते थे फिजिक्स, तो फिजिक्स में कहा जाता था मास, कि भाई कोई भी चीज़ होती है उसको मास, एनी सब्सटेंस और एनी एटम हैज टू हैव अ मास। हमने कभी ये नहीं सोचता था कि देयर कुड बी समथिंग लाइक अ मासलेस पार्टिकल, और आज विज्ञान ये कह रहा है कि मासलेस पार्टिकल है। और जैन दर्शन के अंदर कर्म के बारे में जो लिखा गया है, वहां लिखा गया है कि कर्म इज अ मासलेस पार्टिकल। तो ये जो चीजें आगे बढ़ती है, आज साइंस कहां भी आगे बढ़ जाएगा, तो माई सेइंग इज दैट कीप योर माइंड ओपन, डोंट क्लोज इट। यस यू कैन ऑलवेज थिंक अबाउट इट कि भाई मैं राइट हूं कि नहीं, ये चीज हम सोच सकते हैं, लेकिन टू कीप योर माइंड ओपन इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। इसके बाद में मैंने एक टॉपिक लिया है, व्हाट इज ह्यूमैनिटी एंड व्हाट इज स्पिरिचुअलिटी और व्हाट इज रिलीजियन। देखिए आज का बच्चा ये कहता है कि बी गुड डू गुड दैट्स द लाइफ एंड आई अंडरस्टैंड इट। मैं अमेरिका में लेक्चर दे रहा था, एक बार मेरा बच्चा मेरे साथ में आया था, उसने कहा पापा आपने तो यही चीज बोली ना, बी गुड एंड डू गुड, ही इज वर्किंग इन अ माइक्रोसॉफ्ट कंपनी। सो आई सेड यस, ही सेड देन व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन रिलीजन एंड ह्यूमैनिटी। तो देखिए जो ह्यूमैनिटी है इज अ फाउंडेशन ऑफ रिलीजन। पहले तो हमें ये ह्यूमैनिटी को एक्सेप्ट करना है, मानवता को हमें एक्सेप्ट करना है। कोई भी व्यक्ति अगर अच्छी मानव नहीं है तो अच्छी धार्मिक व्यक्ति बन ही नहीं सकती है। जो हमारे सम्यक चारित्र की जब भी बात आती है तो तीन शब्द हम यूज करते हैं। जो पहला लेवल होता है वो मार्गानुसारी है। मार्गानुसारी के अंदर 35 रूल्स यानी कि 35 नियम बताए गए हैं। वो 35 नियम को आप देखेंगे तो दैट इज एब्सोल्युटली फॉर द गुड ह्यूमैनिटी। बाद में भगवान कहते हैं कि अगर मार्गानुसारी का तू पालन कर रहा है तो अभी तू श्रावकाचार में जा, यानी कि एक श्रावक अच्छा बनने के लिए क्या करना है वो बात है, और अगर श्रावकाचार अच्छी तरह का पालन कर सकते हैं तो तू श्रावकाचार, यानी कि स्टेप्स बता दिए। मानवता को हर धर्म के अंदर फाउंडेशन बताया गया है, लेकिन मानवता में क्या होता है कि देयर वी टेक केयर ऑफ ह्यूमन बींग्स। बेसिकली हम वी आर नॉट वेरी मच कंसर्न अबाउट मेनी मोर थिंग्स अपार्ट फ्रॉम द ह्यूमन बींग। तो एक हमारी यहाँ एक लिमिटेशन हो जाती है। दूसरा होता है मानवता के अंदर वर्तमान काल की बात आती है, आज की बात आती है, मानवता के अंदर अगले भव की या तो पीछे के भव की या तो ये सब चीज़ें इतनी इम्पोर्टेंट नहीं होती है क्योंकि, और दिव्य शक्ति यानी कि हमारी जो इच्छा और फियर है वहाँ मानवता हमें काम नहीं आती, वो जो वहाँ एक दिव्य शक्ति की हमें जरूर पड़ती है।
समझो एक यू नो थियरी ऑफ कर्मा की जब भी बात करते हैं तो हम कहते हैं कि अच्छा करेंगे तो अच्छा पाएंगे, बुरा करेंगे तो बुरा बुरा पाएंगे। लेकिन हमने देखा है कि भाई एक बच्चा कोई डिजीज के साथ जन्म होता है, अभी तो उसका जन्म हुआ है तो कैसे ये हुआ। तो देर आर सो मेनी थिंग्स एंड देर आर सो मेनी कॉम्प्लेक्सिटीज विच वी कैन नॉट। घर में कोई भी तकलीफ आ जाती है तो क्या कौन सपोर्ट करता है आपका? एक फेथ। तो रिलीजन हैज़ गॉट अ लॉट ऑफ इम्पोर्टेंस इन आवर लाइफ। ह्यूमैनिटी होनी चाहिए लेकिन ह्यूमैनिटी से भी ऊपर एवरीबडी नीड्स समथिंग विच वी कॉल फेथ। मैं रिलीजन शब्द यूज़ नहीं करता हूँ क्योंकि धर्म यूज़ करना चाहिए। आई एक्सप्लेन यू व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रिलीजन लेटर ऑन व्हेन आई टॉक अबाउट द वेस्टर्न रिलीजन एंड इंडियन रिलीजन। वर्ड रिलीजन हैज़ कम फ्रॉम रिलिगारे, इट्स अ लैटिन वर्ड टू जॉइन अगेन, दैट आई विल एक्सप्लेन यू इज बेसिकली a word from the western religion or the western philosophy, not indian philosophy. to yahan hame bhagwan ne jo hame kaha hai ki pehle acha mano par abhi dekhiye aapne aap mein se kisi ne shravakachar padha hai ki mujhe malum nahi hai lekin hamari jo markanusari hai wahan punya ki baat aati hai lekin pure shravakachar dekh lijiye aap 12 bar hamare jo shravak ke achar hai na wahan koi punya ki baat nahi aati। वहाँ बात आती है अहिंसा की बात आती है, वहाँ बात आती है अपरिग्रह की बात आती है, वहाँ बात आती है कि मैं संपूर्ण अपरिग्रही कैसे बनूं। जैसे हमारे पहले 5 अणु व्रत है, बाद में 3 गुण व्रत है, बाद में 4 शिक्षा व्रत है। तो 12 व्रत के अंदर कहाँ भी पुण्य की बात नहीं आती है, कहाँ भी मानवता की बात नहीं आती है। इसलिए भगवान ने कहा कि अच्छा मानव बन, मार्गानुसारी को मान, उसके 35 नियम का पालन कर और उसके बाद ही तू धर्म के रास्ते पे जा सकेगा। बिकॉज सम पीपल फील कि भाई ये यू नो मानवता और धर्म अलग अलग है। नहीं, बिल्कुल अलग नहीं है, चाहे वो हिंदू धर्म हो या कोई भी धर्म हो। जो हमें नीति और न्याय की बात सिखाता है वो भी हमें धर्म सिखाता है, बिकॉज दैट इज बेसिक पार्ट। एक्चुअली आई मीन द एवरीबडी बिलीव दैट देर शुड बी जस्टिस, देर शुड बी इक्वालिटी एंड ऑल दैट विच आई टोल्ड यस्टरडे, बट एट द सेम टाइम is the religious background which makes you a person with just, which makes you a person with truth, which makes you a person to be non-violent. Actually dekha jaye to bahut se log ye bhi argument karte hai ki bhai dharma ke karan aap bhiru bane, dusre ko forgive kar do, retaliate mat karo. To an extent they may be right, but at the same time it's very very important that where to use the strength and where not to use the strength, because everywhere you know you can't just, because hamari life bahut short hai, dekhiye 70 75 70 80, aur puri duniya ko hum change nahi kar sakte. Main bachpan mein ek kahani kehta tha, bahut achhi bhi lage kisi ko achhi bhi nahi lage. Ek gaon mein ek sadhu sant aaye aur us gaon mein ek maidan tha aur maidan ke andar sab log jo ghaas ki गठरिया होती है वो रखते थे, तो पूरे मैदान के अंदर सब अपनी घास की गठरिया रखते थे। तो एक दिन साधु संत ने पूछा, गुरु भगवान ने पूछा कि भाई चलो आग लग गई है तो आप क्या करेंगे? तो कुछ बोले पानी डालेंगे, कुछ लोग ये करेंगे वो करेंगे, हर हर नुक्से बताए। एक बहुत बड़ा स्मार्ट आदमी था, उसने कहा गुरुदेव मैं तो कुछ नहीं करूँगा। बोले तू क्या करेगा? वो मेरा जितना है ना वो लेके मैं भाग जाऊँगा ना। ये लगती है स्टोरी बहुत हंसी की स्टोरी लगती है, लेकिन सी द वर्ल्ड इज सो दैट वी हैव टू टेक केयर ऑफ अवर सेल्फ फर्स्ट। और अगर हम हमारी ध्यान रखेंगे और सब अपना अपना ख्याल रखेंगे तो सबकी चीजें बच जाएंगी। तीसरा जो मैं टॉपिक आज ले रहा हूँ, ये सब शॉर्ट में टॉपिक ले रहा हूँ, इवोल्यूशन ऑफ रिलीजन। अगर कोई आपको पूछे कि ये धर्म कभी से शुरू हुआ, तो आपको कहेंगे हमारा धर्म तो अनादि अनंत है। It is from the time which is beginningless and it will continue to the time, I mean, which is endless. Anadi anant कहते हैं। देखिए अगर आप किसी इस्लाम को पूछिए यानी कि मुस्लिम को पूछेंगे वो भी अनादि अनंत कहता है। अगर आप किसी क्रिश्चियन को कहेंगे वो भी कहता है कि गॉड इज इटर्नल एंड देर इज अ मैनिफेस्टेड वर्ल्ड एंड नॉन मैनिफेस्टेड वर्ल्ड। अगर आप हिंदू को पूछेंगे वो भी कहेंगे कि भाई ये विष्णु के अलग अलग अवतार होते हैं, प्रलय होता है तो प्रलय के बाद कंप्लेन करी रही थी।
I'm sorry. No, जी धन्यवाद एक मिनट लग सर. Okay, sorry. Can you hear me now? Okay, I'm sorry. Beech mein disconnect ho gaya tha. Haan ji, I know that, you know, these technical problems are always there. So, एक चीज पूछते हैं कि भाई आपका किसी के धर्म को आप पूछिए, everybody says that our religion is eternal, अनादि अनंत है. कोई ऐसा नहीं कहेगा कि भाई मेरा धर्म अभी शुरू हुआ है. मैन दैट्स अ फैक्ट एक्चुअली. तो हमारे जैन धर्म की भी बात करेंगे तो हम कहेंगे अनादि अनंत. अभी देखिए, आज के जब हम साइंस में इतना आगे बढ़ गए हैं तो साइंटिस्ट तो ये कहे कि भाई ये पृथ्वी जो बनी है उसको ही 4 या 5 बिलियन ईयर्स हो गए, तो पृथ्वी नहीं थी, तो अब अनादि अनंत कहाँ से लेके आए. अच्छा, और एक चीज कहती है, और विज्ञान ये भी मानता है कि भाई हमारे जैसे विच वी कॉल्ड मॉडर्न एनाटॉमिकल ह्यूमन स्पीसीज, यानी कि जो हम आज दिखते हैं जैसा, वो कहाँ से कभी से है. तो बोला आर्कियोलॉजिकल एक्सपीरियंसेस और जो हमारी अवशेषो मिले हैं उससे हमें ये लगता है कि 2 लाख बरस के पूर्व, 2 लाख बरस के पहले तो हमारा जैसा कोई व्यक्ति, यानी हमारे जैसी कोई लिविंग बींग्स इस अर्थ पे तो थी नहीं. तो ये जो अनादि अनंत कहना, वो एक क्वेश्चन मार्क आ जाता है. उसके बारे में भी हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे. लेकिन धर्म की शुरुआत कैसे हुई, उसके लिए जो सोशियोलॉजिस्ट है, जो हमारे समाजशास्त्री, उसका क्या कहना है, वो थोड़ा जान लेना अच्छा रहता है. क्योंकि आज के बच्चे आपको ये सब प्रश्न पूछने वाले हैं. आपको कहेंगे कि डार्विन का उत्क्रांतिवाद में आप मानते हैं कि नहीं, आपको कहेंगे आप मानते हैं कि पृथ्वी ऐसी है, पृथ्वी का जन्म हुआ है कि नहीं, पृथ्वी अल्टीमेटली कोल्ड स्टार हो जाएगी कि नहीं. आप जो भी पीढ़ी से बात करना चाहते, व्यक्ति जो था उसको आदिमानव कहा जाता था, यानी कि ही वॉज लाइक एन एनिमल. एंड यू नो लाइक आज हम कहते हैं ना कि हम एनिमल का शिकार करते हैं, उस समय पे ऐसा था एनिमल ह्यूमन बींग का शिकार करते थे. दैट वॉज द पोजिशन इन विच द एंशियंट ह्यूमन बींग केम अप, जिसको आदि मानव कहते हैं. आपको एक सरप्राइज होगा अगर आप पढ़ेंगे तो, उस टाइम पे सभ्यता इतनी बढ़ी नहीं थी, विज्ञान कोई आगे नहीं बढ़ा था. तो कहा जाता है कि जो शाम को जब भी सूरज ढलता था तो जो आदिमानव था वो दौड़ता था देखने के लिए कौन सी गुफा में छुप जाता है और कौन सी गुफा से आता है. उसे ये नहीं मालूम था कि बारिश कहाँ से आती है, उसे ये भी नहीं मालूम था कि वल्केनोस जो ज्वालामुखी कहते हैं वो कहाँ से बनते हैं. इतना आ गया तो ये जो, क्योंकि नेचुरल फिनोमिनन आज तो हमारे बच्चे जानते हैं, लेकिन उस जमाने में आदिमानव एक गुफा में रहता था, एक एनिमल की तरह रहता था, तो उसको ये सब चीज़ें मालूम नहीं थी. लेकिन कहा जाता है कि मनुष्य के अंदर सबसे कुछ चीज डिफरेंट बनी, उसके जीन्स में चेंज हुआ, और वो जीन्स के चेंज होने से इज इंटेलेक्चुअलिटी इंक्रीज्ड. तो सबसे पहले जो कहा जाता है रिसर्च, अकॉर्डिंग टू द रिसर्च, दैट द फर्स्ट थिंग विच दे लर्न इज लैंग्वेज. लैंग्वेज यानी कि भाषा. भाषा यानी कि ये नहीं जो आज हम बोल रहे हैं, बट इट वॉज अ साइन लैंग्वेज बेसिकली, यू नो लाइक आ बा रा, you know, this kind of a, you know, small words they started using is, which ultimately became a very sophisticated language as we use today. And this must have taken about, you know, few thousand years to make this language what we are speaking today. So, pehli cheez thi language. Now, this language were a specific things for us, any human being. The animals or the other living beings could not develop this capability. And that's why, you know, we became a little different from them. The second thing which happened, that we were the, because of the intellectuality and whatever we have, we were able to produce fire. Animal cannot produce a fire, but we learned how to produce a fire.
It may be rubbing the two stones, or it may be by many means. When the standard fire was not available, there were many things by which. तो फायर बनाने से क्या होता है, एक छोटी सी फायर कभी क्या है, ठीक है हम रसोई में यूज करते हैं, ठंडी लगती है तो यूज करते हैं, लेकिन सबसे बड़ा यूज उस जमाने में ये था कि अ वेरी स्मॉल फायर विल गिव यू अ सेफ्टी। एक छोटी सी फायर अगर आपके पास है ना, तो कोई भी एनिमल आपके पास नहीं आएगा। सो दिस मेड अ ग्रेटेस्ट वेपन फॉर द ह्यूमन बींग फॉर देयर ओन सेफ्टी, अपने प्रोटेक्शन के लिए एक बहुत बड़ी थिंग्स उस जमाने में, जो आदिकाल आदिमानव की हम जो बात करते, हर घर के अंदर, जो मोहेंजोदड़ो में हमने देखा, हर घर के अंदर एक फायर प्लेस रहती थी, यानी कि कंटिन्यूस। आज जैसे हमारे घर में इलेक्ट्रिसिटी कैसे कंटिन्यूस होती है, उस जमाने में हर घर के अंदर वो लोग सोचते थे कि हमें फायर चाहिए कंटिन्यूसली। अगर फायर अपने घर में नहीं है तो बाजू के घर से लेके आए, लेकिन देयर शुड बी अ कंटिन्यूस फायर इन आवर हाउस, बिकॉज दैट वॉज समथिंग विच वॉज वेरी प्रोटेक्टिव। उसके बाद में तो फायर्स के बहुत से उपयोग हुए। तो पहला इनोवेशन था लैंग्वेज, सेकंड इनोवेशन वाज फायर, देयर आर मेनी मेनी मोर, बट द थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट इनोवेशन वाज फार्मिंग एक्चुअली। बिकॉज कहा जाता है कि एक प्रेग्नेंट लेडी थी, उसने कुछ मेज यानी कॉर्न्स के जो कुछ दाने बाहर डाल दिए, बारिश हुई, शी वाज प्रेग्नेंट सो शी वाज नॉट गोइंग आउट, देन शी फाउंड दैट द होल मेज प्लांट्स केम अप देयर। सो दिस इज हाउ द फार्मिंग बिकेम यू नो पार्ट ऑफ देयर लाइफ। And then they started that is by which same thing can be reproduced. अभी उस जमाने में तो जंगल में रहते थे, ये फार्मिंग शुरू नहीं, उसके पहले तो फल फ्रूट खा लेते थे, जो भी मिलता है खा लेते थे। और कहा जाता है आदि मानव वॉज बेसिकली या नॉन वेजिटेरियन, कुछ शिकार करके खाता था। लेकिन एक बार थोड़ी सभ्यता की शुरुआत हुई और उसको लगा कि मैं यही चीज को फिर से प्रोड्यूस करके खा सकता हूँ। सो दैट्स हाउ द यू नो द फार्मिंग बिगेन। अभी फार्मिंग के लिए जमीन चाहिए जो फ्लैट होनी चाहिए, फार्मिंग के लिए पानी चाहिए, फार्मिंग के लिए खातर चाहिए या तो जो फर्टिलाइजर चाहिए, दिस इज बेस्ट अवेलेबल एट द बैंक्स ऑफ द रिवर्स। तो हमारी जो दो पुरानी सभ्यता है, जो हम हमारे जो पूरे इतिहास में पढ़ते हैं, तो मेसोपोटामियन एंड इंडस वैली, यानी कि हमारी एक सभ्यता है, ये दो सभ्यताएँ पुरानी, सबसे पुरानी सभ्यता है। और दोनों सभ्यताएँ एक्चुअली दे स्टार्टेड अलोंग विद द बैंक ऑफ रिवर्स। अभी आदि मानव बैंक्स ऑफ रिवर पे रहने लगा और वहां रहने के बाद छोटे छोटे घर बने, छोटी छोटी कस्बे बने, छोटी छोटी दुकानें बनी और एक सभ्यता की कुछ शुरुआत हुई। अभी व्यक्ति यानी कि जो आदि मानव पहले जो जंगल में घूमता था, वो जंगल में नहीं घूमता है, अभी एक जगह पे आके वो स्थिर हो गए। तो ये जो मानव सभ्यता की शुरुआत हुई, ये तीन चीज, लेकिन इसमें एक ये हुआ कि देर आर सो मेनी थिंग्स विच आर नॉट एक्सप्लेन। जैसे कोई आदमी मर गया तो दे वर नॉट नोइंग दैट व्हाई द पर्सन इज डाइंग। सपोज कोई आदमी को बीमार हो गया तो बोले दे वर नॉट नोइंग व्हाई द पर्सन हैज बिकम सिक, व्हाट इज सिकनेस, दे डिड नॉट नो, दे इवन डिड नॉट नो व्हाट इज डेथ। द हिस्ट्री सेज दैट द पर्सन आदि मानव यूज्ड टू सिट इन फ्रंट ऑफ द डेड 44 डेज टुगेदर बिकॉज दे वर थिंकिंग नो वन डे ही विल अगेन गेट अप, यू नो, बिकॉज दे डिड नॉट नो द कॉन्सेप्ट ऑफ डेथ एट ऑल। तो जैसे मैंने कहा कि सूर्य आता है तो कहाँ से आता है, ये रात को तारे दिखते हैं तो क्यों दिखते हैं, तो ये सब चीज़ें व्यक्ति को उस समय पे आदि मानव को मालूम नहीं थी। तो एक प्रिस्टली यानी कि एक जो कहा जाता है कि थोड़े जो अच्छे तो नहीं कहता हूँ, लेकिन जो थोड़े समझ में ज़्यादा थे, उन लोगों को वो पूछते थे कि भाई ऐसा क्यों होता है, और ये लोगों के पास भी एक्सप्लेनेशन। तो कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड के, गॉड यानी कि भाई ये मर क्यों गया, तो बोला यमराज आके लेके गए। इसके पास संपत्ति क्यों है, तो बोला लक्ष्मी जी ने दे दी। इसके पास विद्या क्यों है, तो भाई सरस्वती ने दे दी। तो ऐसे करके फॉर हर यू नो मेघनाथ, यानी कि बारिश कौन लाता है, तो मेघनाथ लाता है, यानी कि इसका भी एक भगवान है। तो प्रकृति के अंदर जो भी चीजें होती थी उसके लिए एक भगवान बना दिया। और भगवान कहाँ है, बोला दिखता नहीं है, आकाश में है, पृथ्वी ऊपर है, पाताल में है, हर जगह भगवान है और अपने अपने काम करते हैं। और ये भगवान का भी एक भगवान है जिसको हम इंद्र कहते हैं। तो दिस कॉन्सेप्ट वॉज नॉट ओनली इंडियन कॉन्सेप्ट, बट द कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड स्टार्टेड ऑल ओवर द वर्ल्ड। वॉट एवर वॉज नॉट एक्सप्लेन्ड, यू नो, इट केम इन द नेम ऑफ सम डिवाइन पावर।
और उसको हम आज भी मानते हैं, आज भी हम सरिता की पूजा करते हैं, समुद्र की पूजा करते हैं, बारिश की भी पूजा करते हैं, आज भी हमारे बिकॉज वी आर क्वाइट इन्फ्लुएंस्ड बाय द हिंदू कल्चर, तो ये सब हमारे में भी आज हम करते रहते हैं। लेकिन इसमें हुआ क्या कि जो ये प्रिस्टली कल्चर, यानी कि जो एक पादरी थे हमारे यहाँ, ब्राह्मिन्स थे, ब्राह्मिन शब्द आई डोंट मीन द कास्ट, आई मीन द पीपल हु वेर यू नो डूइंग सम पूजा एंड ऑल दोज रिचुअल थिंग्स, तो एक अंधश्रद्धा की शुरुआत हो गई। अंधश्रद्धा की इतनी शुरुआत हुई कि पूरा समाज, देखिए हमारे पुराने शास्त्रों के अंदर संस्कार कहा जाता है, संस्कार का मतलब है एसेंशियल रिचुअल्स विच यू आर सपोज टू फॉलो राइट फ्रॉम योर कॉन्सेप्शन, यानी कि बच्चे का अभी जन्म भी नहीं हुआ है लेकिन माँ को उसके संस्कार करने पड़ते हैं, गर्भ एंड इवन आफ्टर द डेथ श्राद्ध करते हैं ना, तो ऐसे 72 संस्कार आज आर डिस्क्राइब्ड इन योर एंशियंट इंडियन फिलोसॉफर्स, तो ये सब संस्कार करने पड़ते थे। जब ये संस्कार करने पड़ते थे तो उसके लिए आप प्रिस्ट चाहिए, पादरी चाहिए, या तो चाहिए, घर बनाना है, शादी करना है, चाहे कोई भी चीज आपको करनी है, तो उसके लिए एक व्यवस्था बनाई, ये वेदों की व्यवस्था चली। लेकिन जैसे मैंने कहा कि उसमें एक लोभ, यानी कि एक्सप्लॉयटेशन ऑफ द मासेस, बिकॉज दे वर नॉट नॉलेजेबल पीपल, तो तीन चीजें हुई कि अगर आपको अच्छी जीवन जीना है तो भगवान को प्रसन्न रखना है। तो भगवान को प्रसन्न कैसे रखेंगे, तो बोले प्रार्थना करना है, ठीक है, एक्सेप्टेड है, भगवान की प्रार्थना की तो कोई नुकसान तो नहीं होता है, चलो हम भी आज मान लेते कि प्रार्थना करनी है, बोले भगवान को प्रसन्न रखना है, यानी कि उसकी स्तुति करनी है, उसके गुणगान गाने हैं। लेकिन उसके आगे बढ़ के भगवान को ऑफरिंग्स, यानी कि भगवान को कुछ देना है, और यहाँ से यज्ञ प्रथा की शुरुआत हुई। यज्ञ के अंदर फायर है, आप जो देते हैं वो ऊपर जाती है, भगवान को पहुंच जाती है, ऐसा एक कॉन्सेप्ट बन गया। तब तक तो ठीक था, लेकिन फायर में पशु की बलि होने शुरू हो गई, यानी कि दे बिकॉज दी दोस प्रीस्ट वांटेड टू ईट नॉन वेज, तो बोले कि आप इसमें हिरण डालो, आप इसमें ये डालो, आप इसमें डालो, कहीं हमारे शास्त्र है उसमें लिखा जाता है इतना एनिमल्स का आपने बलि चढ़ाई तो आपको ये स्वर्ग मिल जाएगा। ये हमारे भारतीय संस्कृति के अंदर ऐसे भी, मैं नाम नहीं देना चाहता हूँ, लेकिन ऐसे भी शास्त्र है कि जहाँ पशु की बलि से कौन सा स्वर्ग मिलता है उसका भी डिस्क्रिप्शन दिया गया है। तो ये सब चीज़ें जो होती थी वहाँ से कुछ बहुत से धर्म बने पूरे विश्व के अंदर, पूरी हर जगह पे बहुत से धर्म बने, उसमें से कुछ धर्म फॉर्मलाइज हुए, कुछ धर्म मर भी गए, कुछ धर्म जीवित रहे, और वो एक फॉर्मलाइज हुए, और बाद में उसके जो फॉलोअर्स थे उसने कहा कि भाई ये हमारा भगवान है, किसी ने कहा ये हमारा भगवान है, किसी ने कहा हमारी ये मान्यता है, तो ऐसे करके पूरे विश्व के अंदर अलग अलग धर्मों की स्थापना हुई, कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड की स्थापना हुई। लेकिन ये सब चीज तीर्थंकर महावीर के पहले की बात है। तीर्थंकर महावीर वॉज द पर्सन, और फॉर दैट मैटर अगर आप देखे जाए तो मोसेस वॉज द पर्सन, और देखे जाए तो जोरोस्ट्रियन, असो जोरथ्रोस्ट वॉज अ पर्सन, चाइना की बाजू देखे तो कॉन्फ्यूशियस वॉज अ पर्सन, दे वेर द रिवोल्यूशनरी पीपल, दे वेर द पीपल हु सेड नो this ancient civilization has a lot of problems and we must improve on those problems. तो हम ये भी कह सकते हैं कि भाई हमारा धर्म अनादि अनंत है, हम ये भी कह सकते हैं कि भाई सोशियोलॉजिकली अगर आप देखें तो हर धर्म की कभी ना कभी उत्पत्ति हुई थी, और धर्म कैसे बने हैं उसके पास हमारे एविडेंसेस भी है, तो हमें दोनों तरफ से दिखना है। बच्चे को हमें जब भी, क्योंकि बहुत से मुझे एक प्रश्न पूछे जाते हैं कि बच्चे को धर्म कैसे पढ़ाए, तो मैं बहुत स्पष्ट मानता हूँ कि ठीक है हम नवकार मंत्र पढ़ाए, हम सामयिक की विधि पढ़ाए, लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड नॉट मेक योर चाइल्ड वेरी फैनाटिक अबाउट योर रिलीजियन, बिकॉज अल्टीमेटली वो जो स्कूल में जाता है वहाँ क्रिश्चियन भी पढ़ रहे हैं, वहाँ मुस्लिम बच्चे भी पढ़ रहे हैं, वहाँ हिंदू बच्चे भी पढ़ रहे हैं, और अगर आप उसके दिमाग में एक ही चीज़ बैठाएंगे कि बेटा अपना धर्म ही श्रेष्ठ धर्म है और दूसरे धर्म अच्छे नहीं है, ये मत बिठाइए, अपने धर्म श्रेष्ठ है वो बिठाइए, लॉजिकली भी उसको समझाइए। लेकिन मैं मानता हूँ यंग एज में ट्राई टू एक्सप्लेन देम नॉन वायलेंस, ट्राई टू एक्सप्लेन देम व्हाई डू यू प्लांट द ट्रीज, हाउ टू कम्युनिकेट, तो ये सब चीज़ें वो बच्चे को ज़्यादा सिखानी चाहिए। पाठशाला में भी अभी कभी मैं कोई क्रिटिसिज्म नहीं करता हूँ, लेकिन अगर इस दृष्टि से सिखाया जाए, बहुत सी पाठशालाएं अभी आज ये सब ये दृष्टि से ही सिखा रही है, तो बच्चे का अच्छा डेवलपमेंट होता है।
तो ये छोटी छोटी चीज़ें मैंने आज आपको तीन सब्जेक्ट से स्पष्ट किया है। मैं ये मानता हूँ ये एक एक टॉपिक के ऊपर हम तीन तीन चार चार लेक्चर रहे, लेकिन मुझे 15 मिनट में ख़त्म करना है। तो मैं फिर से रिवाइज करना चाहता हूँ, यू हैव टू वेरी क्लियरली अंडरस्टैंड व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन ह्यूमैनिटी एंड रिलीजियन। दोनों चीज़ का इम्पोर्टेंस है, दोनों में फ़र्क भी है। आपको ये भी समझना है कि जब धर्म के इवोल्यूशन की बात करते तो दोनों चीज़ ख्याल रखनी है, हमारा फेथ क्या है, हमारी मान्यता क्या है, और समाज शास्त्र की दृष्टि या तो फ्रॉम द पॉइंट ऑफ सोशियोलॉजिस्ट एक अलग मंतव्य होता है। और जैसे मैंने शुरुआत में कहा, क्या धर्म की हमारे जीवन में जरूरियात है कि नहीं, ये तीनों चीज़ों बहुत सेंसिटिव है। जब हम नई पीढ़ी के साथ बात करते हैं तो हमें बहुत केयरफुल रहना पड़ता है, क्योंकि मैंने कभी देखे बच्चे, देखिए 7-8 बरस 10 बरस तक के होते हैं तो आपका मानते हैं, आपके साथ मंदिर भी आते हैं, आप बोलते वो करते हैं, लेकिन जैसे थोड़ा बड़ा हो जाता है ना तो एक स्प्रिंग की तरह यू नो ही बिकम्स रिवोल्यूशनरी दैट आई डोंट बिलीव इन दिस। मुझे एक मालूम है कि मैं अमेरिका में एक लेक्चर ले रहा था, तो एक छोटा सा बच्चा था, मस्ट बी अबाउट 15 ईयर्स ऑफ एज, उसको कहा कि अंकल आई हैव वॉट वन प्रॉब्लम। आई सेड व्हाट्स अ प्रॉब्लम? आई सेड यूजुअली आई डोंट फाइट विद माय मॉम, मैं मेरी माँ से कोई झगड़ा नहीं करता हूँ, लेकिन पॉल्यूशन में हमारा बहुत झगड़ा होता है। बोला पॉल्यूशन में क्यों झगड़ा होता है? बोला पॉल्यूशन जब भी आते हैं तो माँ कहती है ये करो ये नहीं करो, ये खाओ ये नहीं खाओ, अगर नहीं खाना है तो पूरे बरस नहीं खाना चाहिए, पॉल्यूशन में ही क्यों नहीं खाना चाहिए? तो पीपल यू नो द चिल्ड्रन हैव लॉट ऑफ लॉजिक्स बिहाइंड देम एक्चुअली। तो हम नई पीढ़ी के साथ जब भी बात करें तो ये तीन चीज़ की बात, ये फाउंडेशन है हर एक धर्म का, ये सिर्फ हमारे धर्म के लिए नहीं है, हर एक धर्म के ये फाउंडेशन है। हमारे बच्चे के काफ़ी प्रश्न है, जो यंगस्टर्स हमें कॉमन क्वेश्चन पूछते हैं उसके बारे में भी हम एक टॉपिक ले लेंगे। They have a lot of questions, or we have to satisfy them. We have to make them understand. We don't have to, you know, force on rituals, but we have to force on certain basic concept, जो बच्चे समझ पाए, और ऐसा भी नहीं सोचे कि चलो भाई मेरा ही धर्म श्रेष्ठ है, बाकी पापी है। देखिए ये भी हम बच्चे में नहीं डाल सकते हैं कि भाई देखिए ये पाप है। अगर मेरे ग्रैंड चाइल्ड को मैं ये कहूँ कि ये करना पाप है, तो वो जब ही जाता है और दूसरे बच्चे को वो देखता है ऐसे देखे, तो वो सोचता है मेरा दोस्त तो पापी है। दिस इज नॉट द वे इन विच वी हैव टू यू नो, बिकॉज हमारे बच्चे को हम इंग्लिश मीडियम में पढ़ाते हैं, कौन सा जैन है कि जो इंग्लिश मीडियम में नहीं पढ़ाता है? 95% ऑफ अवर चिल्ड्रन गोज टू इंग्लिश मीडियम, जहाँ हर प्रकार के बच्चे आते हैं, हर कम्युनिटी से आते हैं। तो एक बच्चे के लिए भी हमें ये सोचना है। तो मैंने तीन सब्जेक्ट को आज जस्ट इन अ ब्रीफ आपको कहने की कोशिश की है। आपके जो भी प्रश्न है वो भी प्रश्न हम ले लेंगे, और आई ट्राई टू सी दैट आई आंसर यू द वे यू वांट इट। या थैंक यू डॉक्टर साहब। सो आई थिंक वी हैव सम क्वेश्चंस आर देयर ऑलरेडी, ओके, कुछ अभी चैट में भी मैं देख रहा हूं कुछ क्वेश्चंस आ रहे हैं। राइट, एक क्वेश्चन जो है कि अगर हम किसी भी अजैन या जैन से बात करते हैं और अपने रिलीजन के बारे में बात करते हैं, तो हमें क्या ध्यान रखना चाहिए कि सामने वाले की संवेदना को हम कहीं पे भी खराब किए बिना जैन धर्म के बारे में विशेषता बताएं और उनकी उनको कोई कहीं पे भी ठेस नहीं पहुंचे या उनके धर्म को हम नीचे नहीं दिखाएं? देखिए इसके बारे में डॉक्टर साहब, क्योंकि अक्सर क्या होता है कि जब भी हम किसी के साथ बात करते हैं कि हम जैन हैं और जैन धर्म की विशेषता बताते बताते समहाउ वी एंड अप उनको पेन देना या उनको हर्ट कर देते हैं। देखो मैं तो यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ पहले तो, और हम यूनिवर्सिटी में ये भी नहीं बोल सकते प्रधानम सर्वधर्मानम जैनम जयति शासनम, क्योंकि हमारी ट्रेनिंग ही अलग होती है। हम तो ये मानते हैं कि सब व्यक्तियों को अपने अपने धर्म को फॉलो करने की, अपने अपने धर्म को बिलीव करने की एक छूट दी गई है। एंड एवरीबडी थिंक्स दैट माई रिलीजन इज द बेस्ट रिलीजन। तो हम जब ही यंगस्टर्स को पढ़ाते तो बोलेंगे एवरीबडी वुड फील दैट देयर रिलीजन इज बेस्ट। लेकिन अगर कोई आपको पूछे कि भाई आपके धर्म में क्या है, तो आप कह सकते हैं कि भाई हमारे धर्म में इक्वालिटी है, इक्वानिमिटी है, इको फ्रेंडलीनेस है, हमारे धर्म में ये है। तो सामने वाला कहेगा कि हमारे धर्म में भी ये है, तो अच्छा है, वेरी गुड। सी नेवर ट्राई टू प्रूव दैट माई रिलीजन इज बेटर देन योर रिलीजन। रिलीजन इज योर पर्सनल थिंग, रिलीजन इज योर फॉर ओन योर your spiritual growth and for your own happiness. I always call Jainism is a science of happiness. Similarly, every religion would say that mine is a science of happiness. Because ultimately, देखिए एक चीज समझने की कोशिश कीजिए,
why do we do everything? Whatever I do, ultimately I want an happiness. देखिए happiness के आगे कुछ नहीं, पैसे भी कमाते हैं तो happiness के लिए कमाते हैं हम, पद प्रतिष्ठा जो भी हम पैसे जो भी करते हो हमारी एक happiness के लिए करते हैं लेकिन problem क्या होता है, ये सब मिलने के बाद happiness नहीं है. We give a lot of money but there is no happiness. We have a lot of positioning but there is no happiness. So जो धर्म है ना वो हमें वहाँ ले जाती है. And that's why every religion speaks about त्याग, every religion speaks about the ethical practices, every religion speaks about the way of life. कोई भी धर्म ऐसा नहीं है जो कहता है कि भौतिक साधन important है. चाहे आप इस्लाम ले लीजिए, क्रिश्चियनिटी ले लीजिए या हिंदुइज्म ले लीजिए. देखिए तीन शब्द हम यूज करते हैं, मैं सिर्फ अपने भारतीय परिक्षेप में कहता हूँ. बुद्ध ने कहा, बुद्ध ने कौन सा शब्द हुआ, तृष्णा, तृष्णा शब्द किया. पूरी की पूरी हमारी जो रीबर्थ है इज बिकॉज ऑफ तृष्णा. हिंदुइज्म ने क्या क्या, कृष्ण भगवान ने क्या कहा, आसक्ति. देखो तृष्णा और आसक्ति में कोई फर्क नहीं है. और हमने क्या कहा, राग, राग पकड़ो, आसक्ति पकड़ो या तो तृष्णा पकड़ो, तीनों के मीनिंग तो एक ही है. लेकिन हम क्या करते, नहीं नहीं ये अलग है हमारे से. तो जब भी हम वेदों का अभ्यास करते हैं, हमारी तो ट्रेनिंग ही ऐसी होती है, कुरान पढ़ना अभ्यास करना पड़ता है, तो हम मानते हैं कि काफी चीजें सिमिलर है, काफी चीजें में डिफरेंस है. लेकिन दो इंटेंजिबल थिंग को हम नहीं देखते हैं. हम तो पुराने अन्य शास्त्रों से भी सीखते हैं, जैसे कि गीता का जो तीसरा अध्याय है कर्म के ऊपर, अगर आप वो पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि नहीं जैन धर्म में जो बात कही है उससे भी कुछ विशेष बातें यहाँ भी कही गई है. तो जब तक हमारी ट्रेनिंग, यूजुअली क्या होता है, हम दूसरी धर्म के बारे में कुछ जानते ही नहीं है. और हमें ना बचपन से यही सिखाया जाता है कि ये हमारे धर्म में ही है, दूसरे धर्म में ये है ही नहीं. तो वहाँ एक थोड़ी गड़बड़ हो जाती है. वी हैव नाउ वी आर एंटरिंग इनटू अ डिफरेंट एज, वी आर एंटरिंग इनटू अ यू नो डिफरेंट काइंड ऑफ वर्ल्ड. सो वी हैव टू टेक केयर ऑफ दिस कि नहीं हमारे धर्म को हम रखें, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि हम ये भी कहें कि भाई दूसरा धर्म ठीक नहीं है. कुछ चीज़ें जो वो एडॉप्ट करते हैं वो हमारे में नहीं है. जैसे एक सिंपल चीज़ है, वेजिटेरियनिज्म एंड नॉन वेजिटेरियनिज्म. तो हम मानते हैं कि भाई नॉन वेजिटेरियनिज्म इज समथिंग विच इज, जो इसको पाप भी कहते हैं, नर्क में जाने की बात कहते हैं, ठीक है ये हमारी मान्यता है. उन लोगों की ये मान्यता नहीं है. तो हमें दोनों दृष्टि से देखना है कि भाई हमारे लिए ये ठीक नहीं है, हमें उसको सुधारने की कोशिश भी करनी चाहिए कि भाई ये पर्यावरण के लिए अच्छा नहीं है, आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं है, वो बात ठीक है, साइंटिफिकली भी आप उसको समझा सकते हैं. लेकिन आप अगर कहेंगे कि यू नो तो ये चीज़ आज के ज़माने में नहीं चलने वाली है. बट यस वी हैव टू बी केयरफुल फॉर व्हाट वी आर डूइंग. सब स्पिरिचुअलिटी एक जन पूछ रहे हैं, निलांजन शाह, डिफरेंस बिटवीन धर्म एंड रिलीजन, और रादर आई कैन से ऐड कर सकता हूं स्पिरिचुअलिटी और रिलीजन में क्या फर्क है. देखिए स्पिरिचुअल धर्म और रिलीजन, देखिए बहुत बड़ी चीज है. स्पिरिचुअलिटी है ना वो एप्लीकेबल टू एवरीबॉडी होती है. धर्म में सॉरी रिलीजन, धर्म की बात करें, देखिए मेरा लिबरेशन अलग है, बुद्धिस्ट का लिबरेशन अलग है और हिंदू का लिबरेशन अलग है. मैं सिंपल चीज समझाता हूँ. हिंदू मानते हैं कि मैं परमात्मा का अंश हूँ और मेरी मुक्ति का अर्थ ये होता है कि मैं परमात्मा में मेरा विलीनीकरण हो जाए. बुद्ध मानता है कि आफ्टर निर्वाण कुछ है ही नहीं, कुछ बसता ही नहीं है, जिसको हम शून्यवाद कहते हैं, एनिलिज्म कहते हैं. और जो हमारी जो थियरी हम कहते हैं कि हमारे जो सर्वज्ञ होने के बाद हम ही जब हमारा निर्वाण होता है तो हम तीर्थ आई मीन सिद्धशिला पे जाते हैं, तो एक मोक्ष जैसी चीज है. ये जो तीनों चीजें हैं तीनों में निर्वाण है, लेकिन वो निर्वाण का अर्थ अलग अलग होता है, वो धर्म है. स्पिरिचुअलिटी क्या होती है, सेल्फ प्यूरिफिकेशन है, टेकिंग केयर ऑफ योर यू नो समथिंग विच इज डिवाइन, वो सब में एक ही रहती है, वहां कोई डिफरेंस नहीं होता है. स्पिरिचुअलिटी डज नॉट हैव द कंपार्टमेंटलाइजेशन ऑफ द रिजिड फीलिंग्स. तो वहां धर्म और स्पिरिचुअलिटी, बहुत से लोग ऐसे हैं, जैसे ऐसे बताऊं कि बहुत से लोग मानते हैं कि आई वांट टू बी स्पिरिचुअल, आई डोंट वांट टू बी रिलीजियस. देखिए मैं सेल्फ प्यूरिफिकेशन करूं, अच्छे प्रकार की एथिकल प्रैक्टिसेस करूं, आई बिलीव इन डिविनिटी, आई बिलीव इन समथिंग विच इज नॉट सीन बट येट एग्जिस्टिंग, आई बिहेव अकॉर्डिंगली, सो दैट इज कॉल्ड स्पिरिचुअलिटी. बट देयर इज अ पर्सन हु सेज नो नो आई बिलीव ओनली इन से पर्टिकुलर गॉड,
I mean, I don't want to name any particular God, but they believe that I believe only in this particular God. I believe only the way he has said about the moksha or liberation, or about the past life or no past life, or swarga or narak. There is a fixed, rigid belief. In religion, you have a fixed, rigid belief. There is a set of rules. I mean, mera moksha or anya jain ka moksha alag nahi ho sakta hai. Lekin mera moksha, meri mukti aur Hindu ki mukti mein farak hai. So religion is something where there is a, I would say, it's a rigid compartment where you believe. Dekhi, hum jab bhi padhate hai na, to yehi padhate hai. कि भाई आचरण सूत्र में ये कहा गया है. अभी कोई पूछेंगे कि भाई डॉक्टर साहब आप क्या मानते हैं, वो अलग बात हो जाती है. तो हम जब भी पढ़ाते हैं तो पढ़ाते हैं कि भाई सी हमारे जैन फिलोसॉफी में ये कहा गया है, या तो हिंदू फिलोसॉफी में ये कहा गया है, एक क्रिश्चियन फिलोसॉफी में ये कहा गया है. बात एक ही होती है. ये क्या ना कि एक ही चीज के लिए अलग अलग लोगों ने अलग अलग बातें कही है. तो वी हैव टू बी वेरी क्लियर एज अ टीचर कि स्पिरिचुअलिटी और रिलीजन आर टू डिफरेंट. And it's not necessary. Sorry to interrupt. Abha Jain is asking some question. Yes, Abha. Yes, Abha. Hello. Haan, Abha, yes. Namaskar, beta. Sir, is it, what is the relationship between fear and religion? Kitna fear kitna sustainable hai? Bahut badhiya. Fear kya wo darna chahiye? Bahut badhiya prashna pucha aapne. देखिए, हमारे हमारे जैन धर्म के अंदर या तो कोई भी धर्म के अंदर, देयर आर नेचुरल इंस्टिंक्ट. एवरी लिविंग बीइंग हैज नेचुरल इंस्टिंक्ट, जिसको हम संज्ञा कहते हैं. हमारे धर्म के अंदर चार संज्ञा, यानी सब धर्म के अंदर कॉमन ये है, आहार संज्ञा, भय संज्ञा, मैथुन संज्ञा और परिग्रह संज्ञा. ये चार संज्ञा, दीज आर कॉल्ड नेचुरल इंस्टिंक्ट. यानी देयर इज नो लिविंग बीइंग व्हिच डज नॉट हैव दिस. सो फियर इज अ पार्ट ऑफ आवर लाइफ. आप कहेंगे कि फियर नहीं है तो हो ही नहीं सकता है. We are all born with fear. Fear को alleviate fear, and the second is greed. मैं ये नहीं मानता हूँ, लेकिन कहा जाता है, बहुत से लोग कहते हैं जब तक डर नहीं है तो धर्म नहीं है. अगर आपको कहा जाए कि आपको कोई डर नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, तो आप धर्म की ओर जाते नहीं है. तो ये फाउंडेशन है हर स्पिरिचुअलिटी का, हर रिलीजन का, बिकॉज वी आर बॉर्न विद दिस फोर इंस्टिंक्ट. अब ये फोर इंस्टिंक्ट की बात मैं आपको करूँ तो जैसे मैंने कहा आहार, एवरीबडी नीड्स फूड. There is no, I mean, एक अमीबा भी हो या तो पंचेंद्रिय जीव हो या दो इंद्रिय, everybody needs food. इसको आहार संज्ञा कह रहे हैं. Second is भय. Everybody has fear. Smallest creature has a fear. I have a fear. भय के बिना किसी का जीवन नहीं होता है. तीसरा होता है मैथुन. मैथुन यानी कि to reproduce my own type of things. उसको मैथुन कहा जाता है. मैथुन का अर्थ ये भी होता है कि we all need somebody to have a company with us. मैथुन के काफी अर्थ है. तो माइथुन इज समथिंग विच एवरी लिविंग बींग नीड्स टू स्टे विद अदर्स और टू क्रिएट लाइक देयर ओन एक्चुअली. एंड द फोर्थ इज परिग्रह. परिग्रह यानी कि टू एक्यूमलेट द थिंग्स. नाउ यू नो हाउ मच यू एक्यूमलेट इज अ डिफरेंट थिंग. लेकिन कहा जाता है चींटी होती है ना, वो चींटी भी अपने अपने यू नो ड्यूरिंग द मानसून सीजन, इफ यू सी यू नो दे ऑल्सो कलेक्ट द फूड एंड कीप इट इन देयर होल्स, यू नो. तो ये चार संज्ञा है. फियर संज्ञा इज ऑलवेज देयर. बट रिमेंबर, if you are away from raga or tishna or asakti, your fear is less. More you are towards that, ज्यादा पैसा होता है तो डर लगता है ना. अगर पैसा ही नहीं है तो डर कहाँ से लगेगा. ज्यादा प्रतिष्ठा हो गई तो डर लगता है कभी मेरी प्रतिष्ठा चली जाएंगी. तो ये सब चीजें हैं, उसका एक डर रहता है व्यक्ति को. तो डर होना भी चाहिए, लेकिन हमें समझना चाहिए कि डर को एलिविएट करने के लिए what kind of life we should live. जी डॉक्टर साहब, नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम मिस्टर केतन मेहता. यस, एक मिनट मैं अनम्यूट कर रहा हूं. यस मिस्टर केतन, प्लीज. केतन जी. हाँ जी केतन जी बोलिए. केतन जी, मैं भारती जी, आपकी कोई क्वेश्चन है? हाँ जी भारती. हाँ हेलो. हेलो. हाँ जी बोलिए. जी बोलिए. नहीं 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 कुछ भी नहीं है, मैं सुन रही हूँ. अच्छा
एक सेकंड, मैं इनको अभिषेक जैन को अनम्यूट कर रहा हूँ. या मिस्टर अभिषेक जैन. बोलिए अभिषेक. अभिषेक जैन. अभिषेक जैन. आई थिंक सम ग्लिच इज देयर. अच्छा एक आया हिंदू डीडी इन. डॉक्टर साहब इफ यू कैन सी द चैट चैट विंडोज. अच्छा बोलिए कौन सा है. Is there कौन सा लास्ट क्वेश्चन नेहा जैन का. या मिस्टर जिग्नेश शाह प्लीज. जिग्नेश है. आई वांट टू आस्क अबाउट फॉर्मलाइजेशन ऑफ जैनिज्म. इज दैट द क्वेश्चन. डॉक्टर दोषी. यस डॉक्टर बिपिन दोषी. आई एम डॉक्टर जिग्नेश शाह. थैंक यू वेरी मच फॉर द वेरी नाइस लेक्चर. यस सर. मैं आपसे ये जानना चाहता. आपने बहुत ही सुंदर तरीके से आपने जो सोशियोलॉजी में से फिर धर्म है कि दिस इज व्हाट शुरू हुई हमारे काल चक्र है. काल चक्र में यू नो अवसर्पिणी काल है उत्सर्पिणी काल है तो एक हमारी एक मान्यता होती है. लेकिन अगर हिस्टोरिकली देखा जाए हिस्टोरिकली हिस्टोरियंस क्या मानते हैं तो हम ये कह सकते हैं कि हिस्टोरियंस सेज दैट देयर वर डेफिनेट एविडेंस अबाउट पार्श्वनाथ एंड देयर वर डेफिनेट एविडेंसेस अबाउट तीर्थंकर महावीर. उस समय पे यह शब्द का उपयोग भी नहीं था. जैन शब्द का उपयोग तो समझो ना कि आफ्टर द सिक्स सेंचुरी आए उसके पहले जैन शब्द का उपयोग भी नहीं था. और उसके पहले ये जो तीर्थंकर थे जो नेमिनाथी से वो प्रॉबेबली ही वॉज रिलेटेड टू कृष्णा ऐसे कुछ एविडेंसेस हमारे पास मिले हैं. जब आदिनाथ भगवान की बात करते हैं तो आदि शब्द जो है वो मैं मानता हूँ कि हमारे पुराने जो शास्त्र है. वॉइस चला गया. जी एक सेकंड. जो आदि शब्द है वो आदि शिव थे कि नहीं ऐसे भी संशोधन हुआ है. आदि भगवान इतने पुराने हम तो जो कहते हैं वो तो कल्पना के बाहर होती है. जो सागरोपम की बात करते हैं वो तो कल्पना ही नहीं कर सकते. हम साइंटिफिकली भी उसकी कल्पना नहीं कर सकते. तो ये मानते हैं कि एक श्रमण ट्रेडिशन थी उसमें एक भगवान थे जिसका नाम आदिनाथ था. जैसे मनु ने समाज की व्यवस्था की थी उसलिए ऐसी आदिनाथ ने भी व्यवस्था की थी. तो तीन तीर्थंकरों के और हो सकता है चार तीर्थंकरों के प्रमाण हमारे पास वेदों में भी है त्रिपिटिका में भी है और हमारे कुछ शास्त्र में हम ये कह सकते हैं. बाकी के तीर्थंकरों का प्रमाण हमारे पास नहीं है. अभी आप कहेंगे कि जैन धर्म फॉर्मलाइज कभी हुआ तो प्रॉबेबली आफ्टर तीर्थंकर महावीर इट गॉट एज अ फॉर्मलाइज रिलीजियन. पार्श्वनाथ भगवान की परंपरा अलग थी तीर्थंकर महावीर की परंपरा भी अलग थी. लेकिन आपने उत्तराध्यान सूत्र में देखा होगा एक केसी और गौतम का संवाद है जहां दोनों परंपरा एक दूसरे में विलीन हो जाती है. तो हम ये कह सकते हैं कि तीर्थंकर महावीर से जैन परंपरा जो आज हम जैन परंपरा कहते उसको हम फॉर्मलाइज हुई ऐसा कह सकते हैं. लेकिन जैन शब्द बहुत लेट आया है. डॉक्टर बिपिन भाई आपने बहुत ही अच्छी तरीके से समझाया और शायद आप वो जैन सेंटर लंदन में भी काफी आपने लेक्चर्स दिए हुए हैं अगर आपको ख्याल हो तो डॉक्टर नटू भाई शाह के साथ में. हाँ जी, हाँ जी. और हमने भी क्या मैं भी आपके साथ इस चर्चा में आया था. ये जो मेरा कारण ये उठाने का इसलिए कि बहुत बार सेमिनार में क्या होता है कि दो जन का जो वार्तालाप होता है वो दूसरों को भी बहुत सारी अच्छी अच्छी चीजें सोचने के लिए मजबूर करता है उनको स्टिमुलेट करता है. तो आपने जो ये जो बात फॉर्मलाइजेशन की बताई उसी में से अगर ये जो मेरे कहने का मतलब है जो आप भी इसके ऊपर ज्यादा प्रकाश डाल पाएंगे कि हमेशा आपने भी हमें समझाया कि हम जो चीज किसी को हम बताते हैं वो हम उतना ही बता पाते जितना कि हमारी सोच जाती है जितना कि हम सोचने की शक्ति रखते हैं. हमारा और आपका एक बार बहुत अच्छा डिस्कशन हुआ था कि जैसे जब तक वर्ल्ड में मैंने माइक्रोस्कोप नहीं आया था तब हम कि एंट है वो सबसे छोटा प्राणी है. जैसे जैसे हमारे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप आए तो हमें पता चला नहीं नहीं अमीबा भी उससे छोटा प्राणी है. फिर ज्यादा फंडामेंटल माइक्रोस्कोप आए तो पता चला कि इतने वायरसेस भी होते हैं उस टाइप से. कोरोना वायरस आ गया. कोरोना वायरस आ गया अभी. हाँ एग्जैक्टली. इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि ये सब चीजें जो है जो हमने कि वर्ल्ड कितना पुराना था और कौन से तीर्थंकर कहाँ पे थे. एक टाइम था जब सिर्फ महावीर स्वामी तक की एविडेंस था. फिर करूंगा टाइम की